अस्सलाम वालेकुम। बीबी गुल के किचन में खुश आमदीद। अल्लाह ताला आप सबको शाद रखे, आबाद रखे और हमें दुआओं में याद रखे। जैसे कि आप जानते हैं कि जैसे ही मौसम की तब्दीली होती है, नज़ला ज़ुकाम तो आलमोस्ट हर कोई खांसी या गले की खराबी का शिकार होता है। और खांसी दो तरह की होती है, एक खुश हो सकती है और दूसरी खांसी जिस्म में बलगम होता है। तो आज की वीडियो में हम आपको कुदरती तौर पर इसका आसान इलाज बताएंगे और जिसके इस्तेमाल से आप खुद को हर किस्म की खांसी और नज़ला ज़ुकाम की शिकायत से काफ़ी हद तक बचा सकते हैं। और फर्स्ट इंग्रेडिएंट है दालचीनी, जो कि गले की जलन को कम करती है। दालचीनी में दर्द कम करने की खुसूसियात भी है। ये बलगम को पतला करके निकालने में हेल्प करती है और ये सांस की नालियों को खोल के सीने की जकड़न को कम करती हैं। और ये दालचीनी 30 ग्राम है। सेकंड इंग्रेडिएंट है बड़ी इलायची। बड़ी इलायची का बीज का पाउडर इस्तेमाल करना है, जो कि खांसी और कोल्ड के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है और इसके अलावा ये सोजिश को भी कम करता है। और ये है हमारे पास 20 ग्राम। थर्ड इंग्रेडिएंट है सूंठ। सूंठ इसमें शामिल करना है। ये ना सिर्फ आपकी क़ुव्वत मुदाफ़अत को बढ़ा देता है बल्कि ये सोजिश को भी कम करता है। गले को आराम मिलता है। ये बैक्टीरिया और वायरसेस को मारने का काम करता है। ये हमारे पास है 20 ग्राम। ये पिसा हुआ भी बाज़ार से मिल जाता है और घर में भी आप इसको पीस सकते हैं। फोर्थ इंग्रेडिएंट है हमारे पास हल्दी। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये सोजिश को कम करता है। ये ज़ुकाम, बुखार, खांसी पैदा करने वाले जरासीमों को मारने में हेल्प करता है। ये हमारे सांस की नाली में सोजिश को कम करती है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। आपने सुना होगा कि लोग गर्म दूध में शहद और हल्दी को मिक्स करके इस्तेमाल करते हैं, जिससे कई तरह बीमारियों में आराम मिलता है। ये भी हमारे पास है 20 ग्राम। फिफ्थ इंग्रेडिएंट हमारे पास है मलेठी। ये बहुत सारी सिरप में इस्तेमाल होती है, जिससे खांसी और ज़ुकाम की अलामात को कंट्रोल किया जाता है। ये हमारे पास 30 ग्राम है। सिक्स्थ इंग्रेडिएंट हमारे पास है लौंग। लौंग दर्द को कम करता है। जिन लोगों को रात में खांसी रहती है वो सोने से पहले लौंग को इस्तेमाल करें, इससे उनकी खांसी बेहतर हो जाएगी। तो ये हमारे पास 20 ग्राम है। सेवंथ इंग्रेडिएंट हमारे पास है और वो है काली मिर्च। ये नज़ला ज़ुकाम की अलामात को कम करती है। इस रेमेडी में बाकी चीज़ें ख़ासकर हल्दी का जिस्म में जज़ब होने का तनासुब भी काफ़ी ज़्यादा कर देती हैं। ये है 20 ग्राम। इन सब इंग्रेडिएंट को हम बारी बारी ग्राइंड करेंगे। इन सब चीज़ों को हम बारी बारी पीस लेंगे। अगर आप लोगों के पास बड़ा ग्राइंडर हो तो आप एक साथ भी पीस सकते हैं और साथ ही हम इसमें डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। ये हमारा खांसी का मुजर्रब नुस्खा तैयार है। सुबह शाम एक चम्मच शहद में मिलाकर खाएं तो इंशाल्लाह आपका जो मसला है खांसी, नज़ला, ज़ुकाम वो सब ख़त्म हो जाएगा। इस नुस्खे में जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है हनी, जो कि खांसी को दबा देती है, गले को साफ़ करने में हेल्प करती है, गले में सोजिश को कम करती है। ये गले या सांस की नालियों को अंदर से कवर करके इसमें इरिटेशन को कम करके खांसी को रोकती है। हनी के इस्तेमाल से बच्चों में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी
کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ رات 2 چمچ شہد دینے سے کھانسی کافی حد تک کم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ریمیڈی پسند آئی ہوگی تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اور بی بی گل کو اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، تب تک اللہ حافظ۔